हेलो दोस्तों, आज के वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करने वाले हैं एक्सपेक्टोरेंट मेडिसिन यानी कि बलगम को बाहर निकालने वाली दवाइयों के बारे में। सब कुछ जानेंगे दोस्तों, बने रहिए वीडियो में एंड तक। एंड स्वागत है आपका एक बार फिर से मेडिकल अध्ययन में। एंड दिस इज रोहित कुमार फार्मासिस्ट। चलिए दोस्तों, बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। अब सबसे पहले जानेंगे दोस्तों कफ यानी म्यूकस के बारे में, क्यों होती है और क्या होती है। दोस्तों खांसी आपके वायु मार्ग को बलगम और धूल से हुई असहजता को साफ करने के लिए एक रिफ्लेक्स क्रिया है। जबकि हर कोई गला साफ करने के लिए खांसता है, कई स्थितियों में अधिक बार खांसी हो सकती है। या फिर दोस्तों कॉमन कोल्ड इन्फेक्शन के बाद सूखी खांसी या बलगम वाली खांसी शुरू हो जाती है। दोस्तों अब देखते हैं दोस्तों इसके कॉजेज। और कॉजेज दोस्तों इसके कई प्रकार के देखने को मिल सकते हैं, जैसे कि दोस्तों फर्स्ट है दोस्तों एलर्जी दैट इन्वॉल्व द नोज और साइनस, यानी कि दोस्तों एलर्जी जिसमें नाक या साइनस शामिल है। दोस्तों सेकंड है दोस्तों अस्थमा एंड COPD, एम्फोइसीमा और क्रोनिक ब्रोंकाइटिस। एंड थर्ड है दोस्तों द कॉमन कोल्ड एंड फ्लू एंड स्मोकिंग, यानी कि दोस्तों सामान्य सर्दी जुकाम या स्मोकिंग करना भी एक कारण बन सकता है दोस्तों इसका। नेक्स्ट है दोस्तों लंग्स इन्फेक्शन सच एज पेनिमोनिया और एक्यूट ब्रोंकाइटिस, यानी कि दोस्तों फेफड़ों के संक्रमण जैसे निमोनिया या तीव्र ब्रोंकाइटिस के कारण दोस्तों ऐसी कंडीशन हो सकती है। एंड नेक्स्ट है दोस्तों साइनाइटिस विथ पोस्ट नेजल ड्रिप, नाक से टपकन के साथ साइनाइटिस के कारण भी दोस्तों ऐसी कंडीशन हो सकती है। या फिर दोस्तों लास्ट है गैस्ट्रोसोफेगल रिफ्लक्स डिसीज GERD, ये भी दोस्तों एक कारण बन सकता है कफ का। अब देखेंगे दोस्तों इसके सिम्टम्स। सिम्टम में दोस्तों फर्स्ट है रनी और स्टफी नोज, यानी कि दोस्तों बहती या भरी हुई नाक। एंड सेकेंड दोस्तों अ फीलिंग ऑफ लिक्विड रनिंग डाउन द बैक ऑफ योर थ्रोट पोस्ट नेजल ड्रिप, यानी कि दोस्तों गले के पिछले हिस्से में तरल पदार्थ के बहने का एहसास या नाक टपकने का एहसास दोस्तों। एंड नेक्स्ट है दोस्तों फ्रिक्वेंट थ्रोट क्लियरिंग एंड शोर थ्रोट, दोस्तों बार बार गला बैठना दोस्तों या खरांश होना दोस्तों गले में। नेक्स्ट है दोस्तों हॉर्सनेस, बार बार गला साफ करना दोस्तों। एंड नेक्स्ट है दोस्तों वीजिंग एंड शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ, घबराहट और सांस लेने में तकलीफ दोस्तों। एंड नेक्स्ट है दोस्तों हार्ट बर्न और अ सोर टेस्ट इन योर माउथ, सीने में जलन या फिर दोस्तों खट्टा स्वाद महसूस करना दोस्तों मुंह का। एंड लास्ट है दोस्तों इन रेयर केस कफिंग ऑफ ब्लड, कभी कभार दोस्तों खांसी के साथ साथ खून भी आना दोस्तों, ये भी एक सिम्टम हो सकता है। अब देखेंगे दोस्तों होम रेमेडीज ऑफ कफ। होम रेमेडीज में दोस्तों गर्म पानी में नमक और हल्दी मिलाकर गरारे करना। एंड दोस्तों शहद का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, हल्दी वाले दूध का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर दोस्तों खाने के साथ लहसुन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जिंजर टी, अदरक वाली चाय ले सकते हैं दोस्तों। वसाखा एंड तुलसी भी इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों इसमें। तो दोस्तों इस प्रकार के घरेलू उपाय करके दोस्तों बलगम को बाहर निकालने में सहायता मिलेगी दोस्तों। देखते हैं दोस्तों ट्रीटमेंट एंड मेडिसिन कफ सिरप, जिसमें दोस्तों फर्स्ट है कॉफसेल्स नेचुरल कफ सिरप विथ हनी। एंड दोस्तों इसकी डोज देनी होती है 5 ml 2 टाइम पर डे। नेक्स्ट है दोस्तों वसाका, जो दोस्तों रेस्पिरेटरी बैलेंस होता है। एंड दोस्तों नेक्स्ट है हनी टच कफ रेमेडीज। नेक्स्ट है दोस्तों कॉफलेट कफ सिरप, जिसकी दोस्तों डोज देनी होती है 5 ml 2 टाइम पर डे दोस्तों। एंड दोस्तों नेक्स्ट है बासा कफ सिरप, एंड जिसमें दोस्तों इंग्रेडिएंट्स होते हैं मुलेठी, बसाका, तुलसी, कंटकरी एंड हनी। एंड दोस्तों नेक्स्ट है झंडू का कफ सिरप, जिसमें दोस्तों इंग्रेडिएंट्स पाए जाते हैं जिंजर, टर्मेरिक, तुलसी, बनफशा, लौंग एंड हनी। तो दोस्तों बलगम को बाहर निकालने के लिए दोस्तों आप इस प्रकार के आयुर्वेदिक सिरप का भी इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों। एंड दोस्तों अब देखते हैं एलोपैथिक मेडिसिन एंड एक्सपेक्टोरेंट। एलोपैथिक मेडिसिन में दोस्तों फर्स्ट है बेनाड्रिल कफ सिरप, जिसकी दोस्तों डोज देनी होती है 5 ml 2 टाइम पर डे। एंड दोस्तों नेक्स्ट है एस्कोरिल LS कफ सिरप, जिसमें दोस्तों मेडिसिन होती है लीवोसॉल्बूटामोल सल्फेट, एम्ब्रोक्सेल, हाइड्रोक्लोराइड, गुआइफेंसिन एक्सपेक्टोरेंट दोस्तों। एंड दोस्तों नेक्स्ट है चेस्टन एक्सपेक्टोरेंट, जिसमें दोस्तों मेडिसिन होती है ब्रोमैक्जिन, हाइड्रोक्लोराइड, गुआइफेंसिन एंड क्लोरफेनामाइन मैलेट।
एंड दोस्तों नेक्स्ट है कफरेल डी सिरप, जिसमें दोस्तों मेडिसिन होती है टेक्स्ट्रोमिथोरफेन, हाइड्रोब्रोमाइड, क्लोरफेनामाइन मैलेट एंड दोस्तों फेनिलेफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड। तो दोस्तों इस प्रकार के सिरप से भी आप जमे हुए बलगम को बाहर निकाल सकते हैं दोस्तों। एंड दोस्तों काफ़ी अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं। और दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए दोस्तों। एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग। जय हिंद दोस्तों।